अरे उस्ताद यार तेरी बहुत मेहरबानी होगी। ये पीटर जो है इसको तो बिकवा दे, ये तो मेरे गले पड़ गया है। 20,000 रुपए का डीजल लेके आता हूँ, 1 एकड़ को पानी लगाना होता है और ये 20,000 रुपए का डीजल फूक जाता है और ऊपर से चलता भी नहीं है, मिन्नतें करनी पड़ती है फिर ये जाके चलता है। और इस मुसीबत से तो मेरी जान छुड़वा दे।